Very calm and quiet, because I'm going to tell you such a story, such a topic which is very important. If you understood this, it's your love, Rudresh. But please, all of you, personal request, be calm and quiet, because I'm going to discuss a very important topic. And at least for 1 hour, go in the mode, silent mode, statue mode, and listen. If you understood this topic, ultimate economy of Mauryan period. Inscriptions I will discuss. Don't worry. कि inscription हो या अरे ये inscription पढ़ाया नहीं. Inscription पढ़ाएंगे. पूरा पढ़ाएंगे सारे inscriptions. चलो economy. Be in a silent mode for 1 hour. Ultimate topic. And by God's blessing, if you understood, अरे मजा आ जाएगा दोस्त. Economy. In economy, three things. Primary sector. Which I will write PS. Secondary sector. Industrial sector. Tertiary. Service. ठीक. अब लॉ ऑफ कनेक्टिविटी देखना कैसे चीजें डेवलप होती हैं और कैसे क्वेश्चंस बहुत हैं. गौरी पे अटेंशन, कुछ बोलना मत, बी इन अ साइलेंट मोड, लिसन और देखना कैसे चीजें कनेक्ट होती हैं. कैसे, सी हाउ द थिंग्स गेट कनेक्टेड, हाउ द थिंग्स गेट इवॉल्व्ड एंड व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड इन दैट एंड हाउ द क्वेश्चंस आर फ्रेम्ड फ्रॉम दैट पार्ट, फ्रॉम दैट पोर्शन. ऑल ऑफ यू बी काम एंड क्वाइट. ऋग वैदिक पीरियड. सी हाउ द स्टोरी विल मूव. ऋग वैदिक पीरियड, प्राइमरी सेक्टर इज डॉर्मेंट, सेकेंडरी सेक्टर डॉर्मेंट, टर्शरी सेक्टर डॉर्मेंट. Dormant. Reasons we have discussed. They are not absent. We will not write they are absent. They are not absent. Dormant. Lowest level. Later Vedic period. You make the diagrams as I am doing it here. And I tell you, let UPSC ask any question from history. Let UPSC ask any question. Just draw these maps as I am drawing with you. Later Vedic period, primary sector is born. Secondary sector born. Tertiary sector dormant. Dormant. Reason primary and secondary are just born. Infant. A infant does not require a walker, neither a cycle, nor a bicycle, nothing. Then, 6th century BC, Buddha period. Primary sector, agriculture,
आयरन, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट स्पेशली पैडी ट्रांसप्लांटेशन, गहपतीज, द रिच फार्मर्स एंड न्यूक्लिएटेड रूरल सेटलमेंट. न्यूक्लिएटेड रूरल सेटलमेंट, एग्रीकल्चरल सरप्लस, प्रमोशन टू इंटरनल ट्रेड, सुशील मैम से बात हो गई थी. This we have discussed. And primary sector is the base of economy. Now, be in statue mode, pay attention. You write a question here. Ek question likho yahan pe. What was the additional development in agriculture in Mauryan period? Write a question. This has already happened. Iron has already played the role. Iron has given birth to agricultural tools and implements. Paddy transplantation is already present. Gahpati's rich farmers are already born. Nucleated rural settlement, the villages which we see today, it is already present. This has already happened. Right? What was additional development in agriculture during Mauryan period? Additional. Underline the word additional. What was the additional development in Mauryan period that led to the survival of an empire? That led to the survival of an empire and promoted second urbanization. अब यहां, अब देखो, अब यही पर क्वेश्चन लिखना होता है. अब यह क्वेश्चन आ गया, इसको इनबॉक्स कर लो. दिस इनबॉक्स द क्वेश्चन. यह तो तुम्हें पता है कि दीज वर द डेवलपमेंट्स इन एग्रीकल्चर इन द 6th century BC. वॉट आर द एडिशनल डेवलपमेंट्स इन मौर्यन पीरियड in agricultural economy which supported the empire? Ab mahajanpad nahi hai chacha, ab empire hai. Afghanistan to Karnataka, Gujarat to Mahastan, Assam, it's an empire. So what additional development took place in agriculture which that led to the survival of empire? अब यही चीज अगर तुम निकाल ले गए, बस इकोनॉमी तैयार. You are BN urban.
किस पे क्लिक करो यहाँ, आलोक चुपचाप बैठो, अभी कुछ बोलो मत, हम पूछेंगे तुम लोगों से बाद में, रुके रहो, डोंट टाइप एनीथिंग, एकदम बैठो चुपचाप, एकदम शांति से बुद्ध की तरह बैठो, बी साइलेंट, कीप क्वाइट, सिट लाइक अ बुद्धा। कोई कुछ नहीं बोलेगा, बैठो चुपचाप। एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट इन मौर्यन पीरियड, फर्स्ट थिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओनरशिप इज विजिबल इन दिस पीरियड, दिस इज द फर्स्ट थिंग, डिफरेंट टाइप ऑफ ओनरशिप, लैंड इज द मेन सोर्स ऑफ इनकम फॉर द स्टेट एंड द पीपल, लैंड टूडे ऑल्सो इंडिया इज एग्रीकल्चरल कंट्री, शरद पवार इज अ फार्मर, अकाली दल लीडर्स फार्मर, नेताजी बाबू बाबू जी शरद पवार जी ही इज अ फार्मर, हरकिशन सिंह सुजीत इज अ फार्मर, ऑल द बिग लीडर्स ऑफ इंडिया आर फार्मर्स, अमिताभ बच्चन फार्मर, नवजोत सिंह सिद्धू फार्मर, बट देन ऑन द अदर साइड farmers are committing suicide in this country, we'll discuss why. Different types of ownership is visible in this period. Crown lands, called as Sita lands, Sita, the lands, land which came directly under the ownership of crown, directly under the control of crown, Sita. And for that, for management of that, Arthashastra speaks about Sita Adhyaksha. Superintendent of crown land. Strabo, Arian, Megasthenes. They say that the entire land belongs to the state. That is the theoretical part, but natural. But in entire state, there is a crown land, crown. The income of that land directly comes to the state treasury for the expenditure of the king, his family, his personal life. Personal maintenance. Then, Swami, personal ownership, individual, Swami, individual ownership, and Jataks talk about
जातक, प्लीज नोट डाउन दीज बुक्स वेर आई एम राइट सेइंग सीताध्यक्ष, हु टॉक्स अबाउट सीताध्यक्ष, अर्थशास्त्र, यू राइट, यू डोंट लीव, बिकॉज व्हेन यू विल राइट द आंसर्स यू हैव टू मेंशन ऑल दीज सोर्सेस. सो क्राउन लैंड, देन इंडिविजुअल ओनरशिप ऑफ लैंड, जातक्स टॉक अबाउट गृहपतिज एंड ग्राम भोजकस, गृहपतिज एंड ग्राम भोजकस. प्लस स्टेट फार्म्स, this is different, state farms. State is directly involved in agricultural activity. State himself is involved through laborers, slaves, 150,000 warriors, war prisoners of Kalinga war were used as slaves. It's such a big source of income. It's such a big source of income. Megasthenes says, right here, Megasthenes has mentioned seven castes in India. Megasthenes has mentioned seven castes. First position he has given to philosophers, second, farmers. You can imagine the importance of farmers. You can imagine the number of farmers. You can imagine the number of importance of farming, state farms. Megasthenes says ki rain was twice in this country, monsoon and western disturbance. So he says every year two crops, Rabi and Kharif. Arthashastra talks about state farms. Farmhouses run by the state. This is a new development in Mauryan period. Apart from individual ownership, we see the state farms, we see the crown lands, we see the direct involvement of the state in agricultural economy, because agriculture is the main source of income for the state and the people. Why main source of income? Because it provides raw material and food grains. What was the main import export from India apart from spices during Mauryan period? Textile. And cotton is an agricultural product. This was the first development, ownership. State is also involved in agricultural activities because it is a right, because it is a important source of income for the state and the people. This was the first development. Be calm and quiet, then only you will understand. And I tell you, connect 6th century and this, and the picture will be in front of you. Second reason, second development in agriculture, role of the state.
रोल, प्रमोशन एंड प्रोटेक्शन। प्रमोशन, इन प्रमोशन फर्स्ट डेवलपमेंट, जनपद निवेश वेरी इंपॉर्टेंट, जनपद निवेश राइट, द स्टेट एफर्ट, जनपद निवेश वॉज द स्टेट एफर्ट फॉर रूरल सेटलमेंट, स्टेट एफर्ट फॉर रूरल सेटलमेंट विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन। जनपद निवेश, रूरल सेटलमेंट, रूरल, स्टेट सपोर्ट फॉर रूरल सेटलमेंट, बड़ा सारा एरिया खाली था, लॉट्स ऑफ लैंड वेर फ्री, लॉट्स ऑफ लैंड वॉज देयर वेर देर वॉज नो एग्रीकल्चर, वर्जिन एरियाज, सो स्टेट प्रोवाइडेड ऑल टाइप्स ऑफ सपोर्ट टू द पीपल टू गो एंड सेटल। एंड सेड कि इफ यू सेटल दिस एरिया it will be a tax free zone, no taxes will be taken from this area, that was a big appeasement for the farmers ki yaar yahan se tax nahi lenge, in some cases state said ki state will provide everything, state will provide tool, state will provide implement, state will provide seed, manure, irrigation, everything, and then state will take the tax. In both the cases, both were in benefit. On one side, state declared these areas as tax-free. Tax-free lands. 5 years, 10 years, 10 saal koi tax nahi lenge. Develop kar lo. Or on the other side, all facilities by the state. And then minimum tax. Who mentions? Arthashastra. This process of Janpad Nivesh is mentioned by Arthashastra. This was the first major development. Second, Janpad Nivesh. First was ownership. Second was role of the state in promotion and protection. Second thing in promotion, irrigation facility. Irrigation facility by the state. Irrigation facility by the state, and this was called as Setu Bandh, providing his irrigation facility was called as Setu Bandh. Setu Bandh, 1/5 to 1/3 of was taken as a tax. And under it, a very important development took place in Saurashtra. The governor, Pushyagupt, constructs Sudarshana Lake in Girnar.
The Junagadh inscription in Girnar talks about this Sudarshana Lake, which was later on improved, repaired by Rudradaman. Irrigation. India is an agricultural land. And whenever farmers became happy in this country, the country became great. Till the farmers of this country are suffering, the country will suffer. आज इतना बवाल चल रहा है फार्मर एजिटेशन. ९८% रियल फार्मर्स दे डोंट नो द प्रिविलेजेस दे हैव गॉट बाय द गवर्नमेंट. दे डोंट नो द पॉलिसीज दे हैव गॉट बाय द गवर्नमेंट. I myself is a farmer and I enjoy farming agricultural activities. And when I go to my village and I see the people there, in my village there are people who have more land than me. 50 acre, 60 acre, they are working in Gujarat. Somehow this Sudarshana Lake is in a rain shadow area, Girnar. बैठे रहो शांति से चुपचाप, बस पीते रहो हल्का हल्का, एक एक सिप धीरे धीरे, बस चुपचाप गाना सुनते रहो. जब छाए मेरा जादू कोई बच ना पाए, हम ध्यान में बैठे रहो, टेंशन मत लो. टेंशन लो ही मत. मजे से बैठे रहो, सुनो चुपचाप, कनेक्ट करो दिमाग, कंसंट्रेट कर दो. अभी यही लगा दूंगा शारदा सिन्हा का गाना बीच में, एक घंटे बाद ले ले आई पिया सिंदूर बंगाल का. आज सुनो सब मस्ती में, आए नाचो अपने कमरे में और पढ़ो बस. वॉर की तैयारी करो, तलवारबाजी करो और नाचते रहो गाते रहो बस. मतलब मैं मेरे माँ हमेशा कहती थी तुम बहुत पैराडॉक्सिकल आदमी हो, विरोधाभासी बातें करते हो. गीता और तलवार साथ में लेके चलो, जरूरी है सर. दिस इज द मैं पैराडॉक्सिकल आदमी हूं, मैं नेचुरल आदमी हूं. नेचर इफ यू से कॉल नेचर पैराडॉक्सिकल, अभी रात है, सुबह उजाला हो जाएगा. गाय भेड़ बकरी ये सिंगल लीक पे चलती हैं, तभी तो जानवर हैं, टेम होते हैं. ऑल दोस पीपल हु वॉक ऑन अ सिंगल ट्रैक, सिंगल, कि हम भैया ट्रैक चेंज नहीं करेंगे, हम हिंदू हैं भैया, बस बस हम हिंदू भैया हिंदू, हम तिलक लगाएंगे भैया. हम तो तिलक भी लगाएंगे, टोपी भी पहनेंगे, नमाज भी पढ़ेंगे, मंदिर भी जाएंगे, गुरुद्वारा भी, सब हमारा ही तो है. चुपचाप बैठे रहो, देखो मजे से, देखो ये देखो, ३२ पिस्टल रखोगे. चलो ठीक ठीक 32 की रख लो. तुमको तो वैसे भी सर्विस वाली मिलेगी यार, तुम क्या करोगे 32? हमको दिलवा देना एक बढ़िया 30 वटी की.
डिपार्टमेंट से कोई निकलवा देना, एक आकाश सिंह भदौरिया, एक साल रख देंगे तुमको दिल्ली में डेपुटेशन पे, बड़ी जबरदस्त जबरदस्त पिस्टल्स हैं, एक निकलवा देना बस। 32 तो चिड़िया उड़िया मारने के लिए, इससे कौन मरेगा। रोल ऑफ द स्टेट, पहला रोल जनपद निवेश, रूरल सेटलमेंट। आज सरकार को भी यह काम करना चाहिए। सरकार करती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज कम आउट विथ सो मेनी पॉलिसीज, दिस विलेज हेडमैन दे मूव इन सफारी, बुलेरो, फॉर्च्यूनर, विलेज हेडमैन। हम तो रोल्स रॉयस वाले बाबा हैं वंशु भट्टाचार्य, हम वो हरिद्वार में नंगे घूमने वाले बाबा ना हैं, हम तो बियर बार में डांस करने वाले बाबा हैं, हरे रामा हरे कृष्णा वाले बाबा, हम ये सब बाबा नहीं नंगे वंगे कमंडल लिए टहल रहे हैं, ना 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 ना, हम वो वाले बाबा नहीं है। कहते ना हम बाबा जरा दूसरे किस्म के हैं। आओ आओ, अच्छा पहले इधर आओ, बोलो मत यार, रुके रहो एक मिनट, पहले इसको खत्म कर, बहुत इंटरेस्टिंग, बड़ी मजेदार पैन कनेक्टिविटी, प्रमोशन। सेकंड पॉइंट, प्रोटेक्शन। अर्थशास्त्र सेज एंड मेगास्थनीज बोथ, अर्थशास्त्र एंड मेगास्थनीज बोथ, दैट पेजेंट्स वर नॉट हार्म्ड ड्यूरिंग वॉर्स, peasants were not harmed during wars, although it may be an ideal concept, but at least it is written, peasants were never harmed during wars. Any misbehavior with agricultural activity was considered as treason. आज भी गांव में होता है, मैं तो बड़ा देखा हूं, अगर आपने गन्ने की खेती करवाई होगी तो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ शुगर केन कल्टीवेशन इज वाटर सप्लाई, इरिगेशन। एंड हमारे यहां रात में बिजली आती थी गांव में, तो पावर सप्लाई वॉज इन द नाइट, 7 PM टू 5 AM इन द मॉर्निंग, तो वी हैव टू पुट द वॉटर इन द फील्ड इन द नाइट। तो जो नालियां होती है, इरीगेशन कैनाल्स होते हैं छोटे छोटे, तो बहुत सा पक्का नहीं होता है, दे आर बेसिकली कट ऑफ फ्रॉम द सॉइल, तो मिट्टी के बनते हैं। तो नेबर्स क्या करते थे, नेबर्स क्या करते थे कि पानी काट देते थे, तो रात भर भाई साहब डबल बैरल लेकर राइफल लेकर रखाना पड़ता था उसे। अभी भी मैं गांव में बड़ा इंजॉय करता हूं, मचान, इफ यू हैव विलेजेस यू मस्ट हैव सीन मचान, रात में वो गांव में गन्ने के खेत के चारों तरफ मचान होते हैं, अकेला दो लोग बैठे हुए रात में वहां गन वन लेके। सबसे बड़ा खतरा नील गाय, एनी मिसबिहेवियर towards agricultural activity will be considered as a treason. Types of ownership increases. State becomes a direct participant. State farms are established. Role of the state in promotion and protecting agricultural activities. Third, थर्ड राइट, थर्ड पॉइंट, मौर्यन पीरियड इज कंसीडर्ड एज अ लैंडमार्क, लैंडमार्क, मौर्यन पीरियड इज कंसीडर्ड एज अ लैंडमार्क इन द हिस्ट्री ऑफ टैक्सेशन इन इंडिया।
इन द हिस्ट्री ऑफ टैक्सेशन इन इंडिया. टू ऑफिसर्स वेर अटैच टू इट, समाहर्थ एंड सनिधाता. सनिधाता ही वॉज अ ट्रेजर, समाहर्ता असेसमेंट ऑफ लैंड, कौन सा खेत, कैसा खेत, कितनी फसल. हिज रोल वॉज वेरी इंपॉर्टेंट. देन टाइप्स ऑफ टैक्सेस. बली वॉलेंट्री कस्टमरी. एज अ कस्टम इट वॉज गोइंग ऑन फ्रॉम ऋग्वैदिक पीरियड. इट वॉज द ओनली थिंग एग्जिस्टिंग. सो एज अ कस्टम इट इज गोइंग टिल टूडे. बली भाग, शेयर ऑफ द प्रोड्यूस 1/4 to 1/6. दिस वॉज द इंपॉर्टेंट टैक्स, भाग. बली भाग, पिंड करा, पिंड करा. दिस वॉज द टैक्स असेस्ड ऑन ग्रुप ऑफ विलेजेस. पिंड, हिंदू आज भी पिंड दान देते हैं ना, पिंड दान. पिंड करा, द टैक्स वॉज असेस्ड ऑन द ग्रुप ऑफ विलेजेस. ग्रुप, हिरण्य. देर इज अ कंफ्यूजन अबाउट दिस टैक्स बिकॉज हिरण्य मीन्स गोल्ड, हिरण्य. बट पॉसिबली वेरी क्लोजेस्ट ऑप्शन इज द टैक्स टेकन ऑन कैश क्रॉप्स. प्रणय, इमरजेंसी टैक्स. इमरजेंसी कस्टमरी ड्यूज, कस्टम. इफ द आर्मी इज पासिंग थ्रू अ विलेज तो यार खाना शराब भांग ये सब तो पहुंचाओगे ही. शेयर क्रॉपिंग वॉज ऑल्सो इंपॉर्टेंट फीचर. टैक्सेशन, फोर्थ. अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर इज फेलियर ऑफ मॉनसून, फेमाइन. इंडियन एग्रीकल्चर डिपेंड्स अपॉन मॉनसून. मॉनसून इज द माई बाफ ऑफ इंडियन फार्मर. अब मॉनसून हैज टू अराइव इन जून, बाई चांस इट अराइव्ड इन ऑगस्ट, राइस कल्टिवेशन इज ओवर, कुछ नहीं कर सकते तुम. तंबाकू की खेती है, पत्थर पड़ गया, सब कुछ बर्बाद हो जाता है सर. एग्रीकल्चर इज वेरी चैलेंजिंग सर. वेरी चैलेंजिंग. फिशरी का काम कर रहे हो, किसी ने एक हल्का सा जहर डाल दिया, पूरा पूरा पैसा डूब गया. हमारा इलाका भी तो खतरनाक है. फैमाइन, मैगस्थनी सेज कि इंडिया नेवर सफर्स फ्रॉम फैमाइन बट ही लिव्ड इन कैपिटल. He lived in capital. So my daughters, they buy this popcorn, 500 rupees, 200 grams. And it's so much painful for me, I cannot explain. It's very painful for me. A very painful thing for me is buying popcorn in PVR, 200 grams of 500 rupees. I am not able to explain them कि बेटा
खेत खरीद ले बेटा 500 रुपए में, पूरा खेत बेटा, मक्का का खेत खरीद लेंगे। ओ पापा यू डोंट अंडरस्टैंड, पॉपकॉर्न एंड चॉकलेट पॉपकॉर्न, बट पापा हैव यू ईटन चॉकलेट पॉपकॉर्न? ना बेटा, हम तो ठर्रा पीने वाले लोग हैं, हम कहां ये सब कम के आ जाने बेटा। अब हमें अपने पापा बड़े महान लगते हैं, हमें लगता था वो पिछड़े थे, ये हमारे बच्चों को लगता है कि भाई तुम पिछड़े हो। ये हम ही को राजनीति सिखाते हैं। लंदन में वो थेम्स जो रिवर है ना पापा, हाँ आपको क्या पता, आप तो सरजू में तैरने वाले आदमी। पूरी दुनिया को रायता फैलाना हम सिखा रहे हैं, ये हम ही को सिखा रहे हैं। पॉपकॉर्न बता रहे हैं हमको ये कि पापा चॉकलेट पॉपकॉर्न, यू सी द टेस्ट, यू सी द टेस्ट। वो मेरे एक दोस्त हैं, उनका लड़का कहता है अंकल ये किस चीज का फूल है अंकल? मैंने कहा इतना मारेंगे पटक के तेरे पापा खेत में, अब जबान मत खुलवा। ये तो है अर्बन लड़के। हाँ फैमाइन, फैमाइन इंडियन फार्मर की किस्मत है फैमाइन। इफ द मॉनसून फेल्स एंड देर आर मेनी चैलेंजेस, नॉट ओनली मॉनसून, देर आर अदर, बट बिगेस्ट चैलेंज इज मॉनसून। मैं कैसे नहीं सेज कि देर वर नो फैमाइन इन इंडिया, वी वॉज लिविंग इन कैपिटल साउथ दिल्ली, रायसेना हिल, कौटिल्य लिव्ड इन मस्किनवा, बछरावा, चौरी चौरा, सिद्धार्थ नगर, उतरौला, बड़हलगंज, गाजीपुर। तो उसको पता था रियलिटी क्या है, तो ही सेज नो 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 नो। एंड देन द जैना ट्रेडिशन, दे टॉक अबाउट दैट फैमाइन व्हेन Jaina tradition, when Bhadrabahu along with Chandragupta Maurya moves towards south Sravan Valgola. 12 साल का तो famine पढ़ाई, 12 साल, 12 years famine. तो state support again, Sohgaura and Mahastan inscription. Talk about state help during famine. स्टेट हेल्प ड्यूरिंग फैमाइन, सोहगौरा एंड महस्तान, लुटियंस, यस यस लुटियंस, टॉक अबाउट स्टेट हेल्प ड्यूरिंग फैमाइन। अब देखो, अब नोट्स कैसे बनाओगे, देखो सरफराज, संभव, पे अटेंशन, गौरी पे अटेंशन। अब देखो नोट्स कैसे बनाओगे,
अब यहीं से क्वेश्चन पूछ लेगा वो, अब तुमको यहीं से क्वेश्चन फ्रेम कर देगा। देखो ये है नोट्स, ऐसे पढ़े ये देखो, ये अब बोलो। नाउ यू आस्क इफ यू हैव एनीथिंग टू आस्क, फर्स्ट यू टेल मी इज दिस स्टोरी क्लियर। फिर आगे पोस्ट मौर्य ऐड कर देंगे, गुप्ता पोस्ट गुप्ता, एंशिएंट इंडिया खत्म, पूरी एग्रीकल्चर हिस्ट्री ऑफ इंडिया, एंशिएंट इंडिया, बस इसमें क्या ऐड करना है, तीन और ऐड करने हैं, पोस्ट मौर्य, गुप्ता एंड पोस्ट गुप्ता, बस एक पेपर में द हिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चरल इकोनॉमी इन इंडिया। बेटा अभी तो प्राइमरी पढ़ाया कोमल, अभी सेकेंडरी पढ़ाया कहां टर्शरी, यस यस, गिरनार गिरनार इंस्क्रिप्शन, टैक्सेशन पॉलिसी, प्रैग्मेटिक एंड एलोबरेट, प्रैग्मेटिक एंड एलोबरेट टैक्सेशन पॉलिसी, अच्छा किया। Clear? Now come to the second aspect, secondary sector. Secondary sector. Industrial sector. Rig Vedic period. Dormant. Later Vedic period, born. The Ratna Vimshi sacrifice tells about this secondary sector. Ratna Vimshi sacrifice. Ratna Vimshi ritual during Rajasiyu. So we get the information
सिक्स सेंचुरी बीसी, सिटीज, मेटल मनी, गिल्ड एंड वैश्यस। फिर यहां क्वेश्चन लिख लो, राइट अ क्वेश्चन हियर। व्हाट एडिशनल डेवलपमेंट टुक प्लेस इन सेकेंड अर्बनाइजेशन? What additional development took place in second urbanization? Which strengthened economy and empire? Additional development took place in second urbanization which strengthened which strengthened economy and empire. Now this was already 6th century BC. We see the emergence of cities. We see the beginning of metal money. We see the emergence of guilds, very important. I did the detailed explanation of guilds and the role of condition of vaishyas, business class. This was already present, second urbanization. Urban economy. Which was gaining momentum because of internal trade and external trade. What additional changes took place in Mauryan period that led to that second urbanization strengthened economy and empire? This was already present. Additional developments, modern period, secondary sector in modern period. First point. Presence of a strong rural base. Nothing to discuss, we have already discussed it. Second and a very crucial point, very crucial. Role of the state. In each and every aspect, you write the complete line. Which aspect? Transport and communication. Second,
सिटीज, थर्ड मेटल मनी, फोर्थ प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, रोल ऑफ द स्टेट इन ईच एंड एवरी एस्पेक्ट, विच एस्पेक्ट, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, सिटीज, मेटल मनी, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, एडमिनिस्ट्रेशन, connectivity with the existing order. आराम से बैठना, आराम से, बड़ा मजा आएगा. अरे मतलब this is what, if you ever come close to, this is the reason that Nehru was such a good prime minister. He knew all these things, na? You read his book, Discovery of India. A good king will be either intellectual or will be surrounded by the rational intellectuals. And then the nation will flourish. राजा कैलिफ उमर की तरह होना चाहिए, उमर राम की तरह होना चाहिए, कैलिफ उमर. ईद का टाइम है, खलीफा उमर, पढ़िए कभी. ईद का टाइम है, खलीफा है, ही इज अ कैलिफ, हेड ऑफ मुस्लिम एम्पायर. ही इज नॉट हैविंग द मनी टू परचेज न्यू क्लोथ्स फॉर हिज चिल्ड्रंस. कैलिफ उमर, he goes to the treasurer and he says to the treasurer, I want some money in advance so that I can buy clothes for my children. I'll pay it in the salary of the next month. And the treasurer says to Caliph Umar, you give me the guarantee in writing that you will survive next month. You will be alive next month. And that Caliph was not able to purchase the clothes for his children's. तब इस मुसलमान इतनी ताकत में थे, राजा इतना जबरदस्त था, राजा. राम राज्य राम के आने पर ही आएगा. वो राम नहीं, वैसा वैसा व्यक्तित्व, वैसा सब राम राज्य ना ला पाएंगे. इफ किंग विल बी एनलाइटेंड द पीपल विल फॉलो द किंग. रात में 2 बजे एक औरत ऊंट पे बैठ के जा रही है, किसी ने ऊंट की लगाम पकड़ ली 2 बजे, और वो औरत कहती है कि या तो उमर मर गया और या तो तू उमर है. लॉ एंड ऑर्डर, लॉ एंड ऑर्डर. हाउ कैन अ किंग बी accustomed टू कंफर्ट जोन. किंग मतलब जिसके पास सारी सुविधा है, पर वो उसे उपभोग नहीं करता. मेरी बगल में एक भाई साहब रहते हैं, आज मैं साइकिलिंग जा रहा था, बोले हम भी चलेंगे. हमने कहा जाने दीजिए, नहीं चल के आ पाएंगे. अरे बोले हम आपसे कमजोर हैं. हमने कहा चलिए. 3-4 किलोमीटर बाद बोले यहां बहुत नीचे बहुत दर्द हो रहा है. हमने कहा अभी तो 4 ही किलोमीटर हुआ, अभी 40 जाना है. कम आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन्स. यू शुड हैव एवरीथिंग,
तुम्हारे स्टडी रूम में सब कुछ होना चाहिए, ऑल द लग्जरीज ऑफ लाइफ, बट यू शुड नॉट यूज इट. यू शुड नॉट बी स्लेव ऑफ द लग्जरी. सर आज सारी गाड़ी फेल हो जाए ना, हम साइकिल से घर चले आए. गोंडा, इतना दम है सर, कहने की जरूरत ही नहीं, 700 किलोमीटर वैसे भी चलाए. बट दीज वेल एस्टैब्लिश्ड लीडर्स, दे वर अफ्रेड कि ज्यादा प्रमोशन दे दिया तो अगले चुनाव में हीरो हो जाएगा. पर प्रमोशन तो मैं ले ही लूंगा. प्रमोशन किसे बाप की जागीर तोड़ी है, कोई और कांड करेंगे. डोंट बी इन अ कंफर्टेबल जोन, डोंट क्राई, रो मत. 24/7 ध्यान करो और युद्ध के लिए तैयार रहो. एवरी मोमेंट जहां मौका मिला निकाला, लगा गड़ाम से रख दिया, खत्म. लेकिन बात मत करो हिंसा की ना, बात करो अहिंसा की. वासुदेव कुटुंबकम, अहिंसा परमो धर्म. पूरा संसार हमारा भाई बहन है, और अगर ये मेंटल स्टेटस पा जाओगे ना, पूरी दुनिया को कॉन्कर कर लोगे. 18 लोगों ने बंगाल पे कब्जा किया था, 18 पीपल ड्यूरिंग द टाइम ऑफ मेडिवल इंडिया, बख्तियार खलजी. 18 पीपल कॉन्कर्ड बंगाल. अरे नहीं आकाश, ऐसी बात नहीं, थैंक यू. है सब, पूरी गैंग है, भोले की फौज करेगी मौज, भोले की फौज. ओ जहां बना एक बार और लगाया लोगों ने, उसके बाद तो कौन पोलिंग कहां जाएगी इसी को पता चलेगा. नहीं नहीं हम कहां इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे यार, हम तो यार ऐसे ही बोल देते. तुम लोग तो ऐसा चढ़ाए रहे, तो इधर आओ, पहले इधर आओ. प्रेजेंस ऑफ स्ट्रॉन्ग रूरल बेस, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. सेकंड, रोल ऑफ द स्टेट इन ईच एंड एवरी एस्पेक्ट. कितने एस्पेक्ट डिस्कस कर रहे हैं, 6 वन बाय वन, एकदम स्टैचू बन जाओ, डीप कंसेंट्रेशन में चले जाओ एकदम. बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि फर्स्ट वन इज ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन. ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन एंड मेगास्थनीज गिव्स द फॉलोइंग एग्जाम्पल. फर्स्ट एग्जाम्पल, द ऑफिसर रिस्पॉन्सिबल फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स. Agronomoi. He was the officer responsible for the construction of roads. Agronomoi. What was the unit of distance? Stadia. The unit of distance was stadia, and after every 10 stadia, a pillar was erected. Wahi jo aaj hum dekhte hain, distance distance batane wala. Megasthenes gives the following information. Megasthenes says, talks about GT road, which according to him was 1300 miles, possibly from Takshila to Tamralipti. He is talking about the road Takshila to Tamralipti, which is today NH1, NH2. River transport. Feasible in India.
All the rivers, North Indian rivers, are navigable throughout the year because water level is very high. All North Indian rivers, water level is very high. And Arthashastra says that river transformation, Shastra says that river transportation is safe and secure from wild beasts and robbers, highway robbers. Then the port towns, Bharuch, Supara, fifth, facilities, sarais, safety, etc. Transport and communication. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. This was transport and communication. Second, cities. Cities. Arian says, the Greek writer says, infinite cities in Mauryan Empire. Infinite. You cannot count. That means demand has increased, production has increased, production centers have increased. But cities, policy of Durga Nivesh by the state. Durga Nivesh. Policy of policy of policy of Durga Nivesh by the state. Durga Nivesh. What was the Janpat Nivesh? Effort for rural settlement. What is Durga Nivesh? Effort from for urban settlement. Right? Effort for urban settlement. How many cities were there in UP 1950? 26. Today, 90 plus. Urbanization has increased. Ballampur was not a city. Today, Ballampur is a separate district. Bhadohi is a separate district. Sharavasti is a separate district. Gautam Buddha Nagar is a separate district. Durga Nivesh, policy of Durga Nivesh by the state. Sarvasti is a district, yes. Effort of the state to settle the cities. Arian says infinite number of cities. Mainly because of increase in trade and commerce. Trade and commerce has increased because of internal and external demand.
एंड व्हेन इंटरनल एंड एक्सटर्नल डिमांड हैज इंक्रीज्ड स्टेट हैज फॉलोड द पॉलिसी दुर्ग निवेश एसईजेड एसईजेड्स ऑफ मौर्यन पीरियड स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स देन सिटी एडमिनिस्ट्रेशन सिटी एडमिनिस्ट्रेशन सिटी City administration. Megasthani says, six committees, each having five members. And in this, four were directly related to trade and commerce. Right? All of them. First one, industrial crafts. Industrial crafts. Second, trade and commerce. Third, collection of tax on sold goods. Collection of tax on sold goods. Supervision of the public sale of manufactured goods. Consumer forum. Jago, grahak, jago. Supervision of public sale of manufactured goods. Consumer forum. These four were related to trade and commerce. First four assemblies. Fifth one. Registration of birth and death. Sixth one, welfare of foreigners. Registration of birth and death to protect human resource. To keep the eye on any future threat. In the name of trade and commerce, spies should not roam. Welfare of foreigners. Welfare of foreigners. So, transport and communication. Role of the state in every aspect. Promotion to transport and communication. Cities. Metal economy. Metal money. Currency is an unmarried princess welfare of foreigners. Currency, unmarried. Not unmarried woman. Unmarried woman hai to bhi khatra. Woman to khatre mein hai ye. Woman is always in danger.
इसलिए हिंदुस्तान में मदर गॉडेसेस भी वेपन लेके चलते हैं, जरूरी भी है। बट करेंसी इज कंसिडर्ड एज अनमैरिड प्रिंसेस, एक तो वुमन, ऊपर से प्रिंस, प्रिंसेस राजकुमारी, दैट मींस हाइपर प्रोटेक्शन इज रिक्वायर्ड, हाइपर प्रोटेक्शन। सो स्टेट इज मेंटेनिंग व्हाट, मोनोपोली वेयर, माइनिंग। स्टेट इज मेंटेनिंग मोनोपोली इन माइनिंग, अकारा अध्यक्ष। सुपरिंटेंडेंट ऑफ माइंस, स्टेट इज अपॉइंटिंग टू स्पेसिफिक ऑफिसर्स, लक्षणा अध्यक्ष, लक्षणा अध्यक्ष, वन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द मिंटिंग ऑफ करेंसी। माइनिंग, माइनिंग, रुद्रेश माइनिंग, माइनिंग ऑफिसर, ही इज अ माइनिंग ऑफिसर, अकारा अध्यक्ष। लक्षणाध्यक्ष इज अ मिंटिंग, मिंटिंग करेंसी, लक्षणाध्यक्ष, ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मिंटिंग। एंड रूप दर्शक, वन हु इज रिस्पॉन्सिबल टू चेक द करेंसी, रूप दर्शक। इट हैज बीन आस्क्ड नंबर ऑफ टाइम्स इन प्रीलिम्स, सो इट इज स्टिल पंच मार्क्ड कॉइंस। मिंटिंग, ही इज ऑफिसर ऑफ मिंटिंग, ही इज ऑफिसर ऑफ इंस्पेक्शन कि कहीं जाली तो नहीं बन रही, मार्केट में जाली तो नहीं आ रही। अब व्हाट इज मिंटिंग तो ना बता पाएंगे वसु, अभी तो तुमको गूगल में ही डालना पड़ेगा मिंटिंग क्या है। ढलाई हिंदी में कहते हैं, अब अगर तुम पूछ लिया ढलाई क्या है तब तो और बवाल हो जाएगा। करेंसी, सो स्टेट मेंटेनिंग ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, प्रमोशन टू सिटीज, मेटल मनी। फोर्थ पॉइंट, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, स्टेट रोल इन प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। द रोल ऑफ स्टेट इन प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, स्टेट एस्टैब्लिशेस स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, इन विच स्टेट इज डायरेक्टली इन्वॉल्व्ड इन प्रोडक्शन। फर्स्ट डेवलपमेंट, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज एस्टैब्लिश बाय द स्टेट एंड स्टेट इज डायरेक्टली इन्वॉल्व्ड इन प्रोडक्शन, एंड द गुड्स विच आर मेड इन स्टेट फैक्ट्रीज दे आर कॉल्ड एज राजपन्य। They are called as Rajpanya, the things produced by PSUs. Rajpanya, the goods produced by PSUs, public sector units.
द गुड्स प्रोड्यूस्ड बाय राजपन्या, द गुड्स प्रोड्यूस्ड बाय पब्लिक सेक्टर यूनिट्स. State maintained monopoly in all the areas which were a good source of income. Example, manufacture of salt, monopoly. Salt, manufacturing of salt, mines, iron ore mines. Now, iron ore mines will lead to the making of agricultural tools and implements and weapons. State has maintained monopoly in all the areas which were good source of income. Salt is a commodity which is used by everyone. Salt satyagraha to yahan hona chahiye. Par log itne khush the ki zarurat hi nahi thi. और सॉल्ट की इतनी कीमत रही है हिंदुस्तान में हमेशा. लॉयल्टी ऑफ सॉल्ट, नमक हलाली. माइनिंग स्टेट मोनोपोली, स्पेशली आयरन ओर माइंस, बिकॉज आयरन ओर विल बी यूज्ड इन एग्रीकल्चरल टूल्स एंड इंप्लीमेंट्स, वेपन्स. Not only iron ore, gold, copper, for your surprise, possibly you must have not read somewhere, but I'll tell you the source. Prostitution run by the state. Prostitution run by the state, and the officer in charge of this was Bandhi Poshak. Bandhi Poshak, he was the officer in charge of this department, prostitution, officially managed by the state. इंसान की हमेशा से कमजोरी रही, आज कोई नई बात थोड़ी है. मुझसे तो बहुत लोग कहते हैं कि यार हम तो भैया स्त्री के पीछे भागते ही नहीं. क्या बहुत अच्छा, मत भागो, संत शकल से लग नहीं रहो. अब हिजड़े भी नहीं भागते, भागने के लिए कौन कह रहा है. वुमन को डिफाई करना, इट्स नॉट पॉसिबल. हाई नहीं सर, हाई नहीं. एंड द डे अ पर्सन डिफाइज, इसलिए तो आज कैपिटलिज्म वुमन आजादी को यहां तक ले आया. यू सी स्नैप वीडियोज ऑन फेसबुक. रोमिला थापर, संभव पांडे, रोमिला थापर, रोमिला थापर, बंदी पोषक.
यू राइट इन विकिपीडिया यू विल गेट दैट बंधी पोषक रोना अशोका एंड द डिक्लाइन ऑफ मौर्यस दिस इज द नेम ऑफ द बुक यार अशोका के एडमिनिस्ट्रेशन में एक पॉइंट छूट गया बहुत इंपॉर्टेंट है आफ्टर द क्लास यू जस्ट रिमाइंड मी आई विल टेल यू इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट विदाउट दैट वो बड़ा जबरदस्त पॉइंट है वो प्लीज रिमाइंड मी वंस आई से दैट द क्लास इज ओवर जस्ट रिमाइंड मी अशोका एंड द डिक्लाइन ऑफ मौर्यस बंदी पोषक सेक्स इज ऑलवेज अ फैसिनेशन ऑलवेज इंसान अगर उससे ऊपर पहुंच गया फिर तो कुछ बचा ही नहीं दुनिया में उसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं जो उसे मतलब परेशान कर सके द ओनली प्रोसेस सेक्स इज द ओनली दैट इज द स्ट्रेंथ ऑफ दैट प्रोसेस द ओनली प्रोसेस वेयर ऑल द सेंसेस कंप्लीटली गेट इन्वॉल्व्ड एंड द माइंड रन्स नोवेयर That is the strength of that process. कुछ करना ही नहीं कंसेंट्रेट होने के लिए लोग मेरे पास आते कहते हैं पढ़ाई में मन नहीं लगता नहीं लगेगा उससे ऊपर पहुंचने का दो ही रास्ता है या तो बुद्ध की तरह एक्सट्रीमली भोग लो और या जाग जाओ और तीसरा कोई रास्ता ही नहीं है सिगमंड फ्रॉयड पहले रास्ता फॉलो कर रहा है बुद्ध ओवरकम कर लिए एक्सट्रीमली भोग लिए इसलिए तो दिस कॉमन मैन आम आदमी को क्यों उलझाए रखा है एक्स्ट्रा मार्शल अफेयर दिस दैट इज वेरी बैड दो ही रास्ते हैं या तो जाग जाओ अवेकेंड हो जाओ तुम्हारी सांसें तुम्हारी पकड़ में आ जाए तो आंख शांत हो जाएगी और या तो बुद्ध की तरह एक्सट्रीमली भोग लो अजीब अजीब से ख्याल आते हैं एक मिनट रुको रुद्रेश तुम्हारे मुद्दे पे मैं आ रहा हूं उसको कंप्लीट कर लूं बस आ रहा हूं बस एक मिनट रुको इस मुद्दे पे आज बिना बात किए मैं जाऊंगा नहीं अजीब अजीब से ख्याल वाले मोनोपोली स्मॉल स्केल स्टेट establishes PSUs, Rajapanya. The products of PSUs were called as Rajapanya. Then state maintains monopoly in the areas which are good source of income. Third, complete control on production and distribution. Complete control on production and distribution. Sambhav Pandey, pay attention. Saurabh, pay attention. बाद में आते हैं उस पे. Complete control on production and distribution. कोई कुछ लिखेगा नहीं भी रुको यार मैं आ रहा हूं उस अजीब अजीब के ख्याल पे आ रहा हूं उसी पे तो बोलना है आज अजीब अजीब ख्याल पे. ये सब तो मजाक में पढ़ा दिए Let me complete its very important topic. रात ज्यादा हो गई ना सौरभ 11:30 बज रहे हैं खैर कोई बात नहीं सुनो Complete control on production and distribution. How? पन्ने अध्यक्ष marketing officer. मार्केटिंग ऑफिसर यू हैव टूडे मार्केटिंग ऑफिसर पन्ने अध्यक्ष पन्ने अध्यक्ष टू फिक्स द प्राइस ऑफ गुड्स टू चेक द ग्लट उल्टा सीधा सामान तो नहीं बेच रहा है शहद में नमक चीनी ज्यादा तो नहीं मिला रहा है
पन्याध्यक्ष, संस्थाध्यक्ष, संस्थाध्यक्ष, ऑफिसर ऑफ कंज्यूमर फोरम, कंज्यूमर फोरम, ऑफिसर ऑफ कंज्यूमर फोरम, जागो ग्राहक जागो, पौतवा अध्यक्ष, पौतवा अध्यक्ष, ऑफिसर ऑफ वेट एंड मेजर्स, पौतवा अध्यक्ष, ऑफिसर ऑफ वेट एंड मेजर्स, नावाध्यक्ष, नावाध्यक्ष, ऑफिसर फॉर रिवर ट्रांसपोर्ट, क्लियर? सो ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, स्टेट प्रमोशन टू ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, सिटीज, मेटल मनी, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन, फिफ्थ पॉइंट, मॉरियन एडमिनिस्ट्रेशन, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इंटरनली एंड एक्सटर्नली, फॉरेन रिलेशंस, फॉरेन रिलेशन, चंद्रगुप्त मौर्य मेंटेन्स गुड रिलेशन विथ सीरिया, बिंदुसार मेंटेन्स गुड रिलेशन विथ सीरिया, इजिप्ट, अशोका गोज फॉर यूनिवर्सल रिलेशन, सीरिया, इजिप्ट, श्रीलंका, बर्मा, चाइना, होलिस्टिक अप्रोच, धम्मा मिशंस, धम्मा मिशंस, connectivity with existing order. Factual point. State had a good coordination with the guild system. State, sixth point, sixth. Connectivity with existing order, right? State had a good connection with guild system, which became more elaborate and developed. Which became more elaborate and developed. More elaborate and developed. The support of the state and guild led to
राइट, दिस सपोर्ट ऑफ द स्टेट एंड गिल्ड लेट टू द पीक फॉर द मेनी क्राफ्ट्स इन इंडिया, लेट टू द पीक फॉर द मेनी क्राफ्ट्स इन इंडिया. एग्जाम्पल टेक्सटाइल, टेक्सटाइल. Megasthenes says the most famous craft, textile, right? Megasthenes says the most famous craft, textile, cotton and silk. Textile, pottery. Arthashastra does not mention Potter's Guild, but pottery, NBPW. Leather workers, leather work, Nearchus, right? Nearchus was of the opinion, Nearchus, Nearchus was of the opinion that Indians are fond of shoes, especially white shoes. Nearchus says Indians are fond of shoes, especially white. Nearchus. Metallurgy. Metallurgy. Primary sector. Secondary sector. Tertiary sector. Tertiary sector got momentum because of state and its expansion and role of guilds, which were present in every town, every city, and were interlinked. State and its expansion. And now guilds. Someone asked in the previous class whether the guilds were present in every town or not. See, they were present in every town. State expansion. Role of guilds which were present in every town and interlinked. Interlinked. Merchants. And traders guild, merchants, traders and craftsmen, merchant, traders and craftsmen guilds were interlinked, which were smartly functioning under the patronage of the state, which were smartly functioning under the patronage of the state. Komal Gupta, clear? अब जैसे मैंने primary sector का chart बनाया वैसे secondary का बना लो. Rig Vedic, later Vedic, 6th century, Mauryan period. फिर हम आगे post Maurya add करेंगे. Gupta, post Gupta, North India की history खत्म. पूरी एक sequence में primary sector, secondary sector, tertiary sector. अब बताओ ये दोनों लफंगे कहां चले गए यार. अच्छा कोमल गुप्ता क्लियर. निशांत, अरे पहले ये बताओ, अभी बताएंगे मिस पॉइंट वाला बताएंगे, अभी चिंता ना करो. उज्ज्वल, तुम लोग की बड़ी अजीब आदत है यार.
दुल्हन सामने खड़ी है और तुम कह रहे हो कि यार मेरा रसगुल्ला डिब्बा जो है गाड़ी में छूट गया है। अरे पहले दुल्हन को हाथ पकड़ के ले जाओ घर में यार। अरे तुम लोग को नहीं कह रहे यार, यहां दो लोग बैठे हुए थे उनसे कह रहा हूं। हाँ बता रहे बता रहे बता रहे बता रहे मिस पॉइंट अशोकम बता रहे। ये बताओ चाचा, ये इकोनॉमी का पूरा पिक्चर क्लियर हुआ? हाँ ये सानिका कहाँ हो? इसको बेटा कंसोलिडेट करो, अब डाइजेशन। अब तुम देखो अब तुम मेंस के क्वेश्चन देखो, अब तुम प्रीलिम्स का, प्रीलिम्स तो छोड़ो, प्रीलिम्स तुम्हारे लिए कोई बड़ी चीज नहीं, अब मेंस के क्वेश्चन देखो। अभी कुछ पढ़े ही नहीं तुम, अभी तो 15% 10% सिलेबस पूरा हुआ, 10% में नहीं 5%, एंड आई थिंक आफ्टर कंप्लीटिंग 5% सिलेबस यू मस्ट बी फीलिंग कंफर्टेबल। हाँ अब उसको ऐड कर लो जरा, अशोका वाला पॉइंट जो छूट गया था। तो अशोका का पहला पॉइंट ये था पैटर्नल डिस्पोटिज्म, द इंडेप्ट किंग इज इंडेप्टेड। Then periodical inspection, humanism, फिर ये धम्म महामात्रस एंड रजुकास, 6 पॉइंट था। फिर सातवां वेलफेयर, 8वां पॉइंट इक्वालिटी बिफोर लॉ, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ अशोका। नो डिस्क्रिमिनेशन टू एनी वन, सोर्स लिखो, राइट द सोर्स, रोमिला थापर, इक्वेलिटी बिफोर लॉ, नो वन एवर डेयर्ड इन हिंदुस्तान भारत टू डू दिस, नो वन, दिस वॉज द मैन हु सेड इक्वेलिटी, ऑल आर इक्वल इरिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट क्रीड रिलीजन रीजन, ऑल नो डिस्क्रिमिनेशन। सोर्स लिख लेना यहीं पर, रोमिला थापर, अशोका एंड द डिक्लाइन ऑफ मौर्यस। कोई पूछेगा तो पेज नंबर भी बता देंगे, अशोका एंड द डिक्लाइन ऑफ मौर्यस, इक्वालिटी बिफोर लॉ, दिस वॉज डन बाय वन मोर रूलर बट ही पेड हैवी प्राइस फॉर इट, मोहम्मद बिन तुगलक। आई विल कम एंड डिस्कस इन दैट पीरियड, डोंट वरी। सेकंड सेकंड फॉरेन रिलेशन, a very unique policy regarding foreign relation, that is Dhamma missions, cultural conquest, cultural, which is still followed by India, Dhamma missions, cultural conquest is still followed by India, still, and under this a very good example, he sends his son and daughter Sangamitra and Mahendra to Sri Lanka. Instead of Bheri Ghosha, the war trumpet, Dhamma Ghosha, cultural conquest. A very unique foreign relation which is still followed by Indian government. Cultural conquest, cultural, Dhamma missions. So equality before law and Dhamma missions. उनको बोलो पानी लेके आए यार। अंकित पानी दो यार,
चलो, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था. आई वॉज वेरी मच वरीड बिकॉज दिस टॉपिक वॉज टू बी वेरी क्लियर. एंशियंट इंडिया खत्म हो जाए तो गंगा नहा ले जाके तुरंत, फिर तो कुछ है नहीं. अच्छा हाँ रुद्रेश, तुम्हारे प्रश्न पर आ रहे हैं कि जब मेडिटेशन करते हैं तो अजीब अजीब ख्याल आते हैं. ये ज्यादा जरूरी है, कुछ लिखो मत, जस्ट वेट. ऑल ऑफ यू वेट फॉर 5 मिनट्स, कुछ लिखो मत. बिकॉज ये पढ़ाने से ज्यादा, वो तो मैं ना पढ़ाऊं तो अभी चलेगा. इफ आई डोंट टीच ऑल दीज थिंग्स देन ऑल्सो दे आर रिटन इन द बुक्स. ये ज्यादा जरूरी है. रुको, मेडिटेशन एंड अजीब अजीब ख्याल. अब तुमने यू आर यूथ अनएम्प्लॉयड, नहीं नहीं मैं आ रहा हूं अभी, कोई कुछ लिखेगा नहीं. यूथ अनएम्प्लॉयड इन अ कंट्री ऑफ सूडो पीपल. अब एक स्त्री जा रही है, वुमन खूबसूरत सी, दैट इज वाई मेजॉरिटी मेल इन इंडिया आर वेरी आइडियल इन फ्रंट ऑफ वुमन, वेरी आइडियल. औरतें समझ जाती कि बेवकूफ है, पागल है. यू शुड रिस्पेक्ट वुमन. इफ यू कैन नॉट रिस्पेक्ट वुमन, यू डोंट हैव द राइट टू कॉल योर सेल्फ एज अ मेल. You have to respect women. But there is no need to be ideal in front of women. कि मैं ये नहीं करता, मैं दारू नहीं पीता, मैं भाई साहब पान नहीं खाता. हाँ नहीं खाते हो, अच्छी बात है, वो बहुत अच्छी है, पर बनने की जरूरत नहीं है. I have seen in Allahabad University, I have seen in Lucknow University, majority people हमारे साथ एक संजय भाई थे ग्रेजुएशन में, तो वो बड़ा टाई वाई सूट उट पहन के आते थे क्लास में. हम तो लोअर ओवर पहन के चले आते थे, थोड़ा डिसेंट होकर नहा वहा लिया, शेव बना लिया अपना, लोअर पहन के अपना चले गए. एक दिन हम बैठे थे क्लास छात्र संघ पे, तो फिलॉसफी की क्लास थी, तुम्हारे साथ एक साहब बैठे थे, उन्होंने कहा भाई संजय बाबा बड़ा हीरो बन के आया, हमने कहा मजा ले. तो आई एंटर्ड इन टू क्लास, ही वॉज सिटिंग विद द गर्ल्स इन द रो. आई सेड टू हिम कि संजय सिगरेट. हाँ अरे मैंने कहा भरी हुई ले ले. एंड देन द प्रोफेसर ऑल्सो एंटर्ड, हम जाके बैठ गए. फॉर द नेक्स्ट 45 मिनट्स ही वॉज स्टेयरिंग एट मी. व्हेन द क्लास वॉज ओवर ही रश्ड टुवर्ड्स मी, दौड़ा मेरी तरफ, कॉर्नर पकड़ लिया, दिमाग खराब हो तो जाओ, पागल हो तुम, अब बात मत करना मुझसे. अबे मैंने कहा क्या हुआ, कहते वो शालिनी देख रही थी तुम कह रहे तो कि भरी हुई है. हमने कहा शालिनी कौन सी तुम्हारी माँ है जो तुम इतना डर रहे हो उससे. वो बंदा मुझसे 3-4 साल बोला ही नहीं, बात ही नहीं किया, बात ही नहीं किया भाई साहब, इतनी बड़ी दुश्मनी हो गई. फिर मैं उसे शादी का कार्ड देना गया, अवध वेड शालिनी. वो तो भाई साहब एकदम से कह रहे ही कैसे हो गया, क्या ना समझ पाओगे. भाई साहब गारमेंट की दुकान चलाते हैं, तो मैंने बार अब मेरी ससुराल है इलाहाबाद में, तो मैं जब इनको लेके जाता हूं तो उसकी दुकान पे ले आता हूं कि देख संजय तेरी बहन आई हुई, मिल ले. आइडियल मत बनो, आइडियल मत बनो, आइडियल मत बनो, ताकतवर बनो, रिस्पेक्ट करो औरतों की. इफ यू कैन नॉट रिस्पेक्ट वुमेन, यू डोंट हैव द राइट एंड एलिजिबिलिटी टू बी कॉल्ड एज अ मेल. देन फिर तो मैं आपकी सपोर्ट बिल्कुल नहीं करूंगा, एकदम नहीं करूंगा.
पर आइडियल मत बनो यार, किसको दिखा रहे हो? दैट गिव्स अ मैसेज. मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी में लॉ का पेपर देता था, मैं ताराचंद में था कुछ दिन, 4/1 में कुछ ही दिन था, बहुत कांड हो गया था तो मुझे वहां से हटना पड़ा. फिर मैं लखनऊ में था गोल्डन जुबली में, रूम नंबर 17 में, गोल्डन जुबली में लॉ मैंने वहीं से किया, रूम नंबर 17 में था. आइडियल मत बनो, फालतू में ड्रामेबाजी मत करो. सुनो, अब तुम क्या करते हो, तुम्हें ये सब ड्रामेबाजी सिखाई गई है? अब तुमने एक खूबसूरत सी औरत देखी तो उसे प्यार, देखो ट्रकों के पीछे एक बड़ी प्यारी फिलॉसफी लिखी, देखो मगर प्यार से. अब तुम प्यार से देख ही नहीं पाए, उसको देख के ही सारी कहानी यहां बना लिए यहां, अब वो सेव हो गई अंदर. दिन भर में तुम 100 का, तभी तो मैं तुमसे कहता हूं बीएफ मत देखना कभी. मैं क्यों ये बात बार बार कहता हूं, एनीथिंग इन विच यू गेट डीपली इन्वॉल्व इट गोज एंड सेट्स इन टू योर सबकॉन्शियस माइंड. दिस आई एम सेइंग वेरी सीरियसली, आई एम नॉट जोकिंग. बीएफ ब्लू फिल्में मत देखना, तुम कुछ नहीं कर पाओगे, जिंदगी में भिखमंगे हो जाओगे. बिकॉज इन एनीथिंग विच यू गेट इन्वॉल्व, जिसमें तुम बहुत ज्यादा ध्यान लगा देते हो ना, वो चीजें तुम्हारे सबकॉन्शियस माइंड में सेव हो जाती हैं. एंड व्हेन यू सिट फॉर मेडिटेशन, तब वो तुम्हें वहां पे हॉन्ट करती हैं, क्योंकि वो पड़ी हुई है तहखाने में. और ध्यान में तुम क्या करते हो, अपने अंदर जाते हो तो यू एंटर इनटू दैट तहखाना, बस वहां वो चीजें तुम्हें मिलती हैं. आती नहीं है, वो सेव्ड हैं, और सिर्फ तुम्हारी गलती से. दिस इज द ब्लंडर यू डू. तुम देखो जो कॉन्सेप्ट तुम्हें समझ में आ जाते हैं सेव्ड हो जाते हैं जिंदगी भर. जो सीन तुम्हें मूवी में अच्छी लगती है जिंदगी भर याद रहती है. कैसे? इट गोज इनटू योर सबकॉन्शियस माइंड, इट्स अ रिजर्वॉयर ऑफ एक्सट्रीम पोटेंशियल. मैं तो स्नैपचैट के वीडियोस देखता हूं कभी कभी, खाली रहता हूं, उसमें कुछ औरतें बड़ा अच्छा अच्छा डांस कर, कुछ तो बहुत अच्छा करती. आई हैव सेव्ड सम ऑफ देम. बड़ा अप्रिशिएबल सब, मतलब वो करते हैं, कुछ अच्छे वीडियोस बनाते हैं. ध्यान मतलब गोइंग इनसाइड. तो व्हेन यू गो इनसाइड यू पास थ्रू दैट गोडाउन जिसमें तुमने चीजों को सेव कर रखा है, उन्हें निकलने दो. जब समुद्र मंथन होगा ना, जब तुम ध्यान करोगे, जब तुम ध्यान करोगे तो पहले क्या निकलेगा, विष निकलेगा. वो जो तुम कह रहे हो अजीब अजीब ख्याल निकल रहे हैं, वो विष निकल रहा है. उसको भागो मत, बस देखते जाओ, निकलने दो उसे. एक बार पूरा खाली हो जाएगा गोडाउन तुम्हारा, फिर मजा आएगा, फिर बहुत मजा आएगा. फिर तो इतना मजा आएगा ना, हिंदुस्तान पर कब्जा कर लोगे तुम. मोदी जी पागल है, किसी के साथ नहीं उठते बैठते, किसी के साथ, किसी से कोई फालतू बात नहीं कहते, दो दो घंटे ध्यान करते हैं. दो दो घंटे करते होंगे, वही एक चीज है जिसने उन्हें इतनी ऊंचाई पे पहुंचाई है, मेडिटेशन. आई नो इट वेरी वेल. कोई कितना भी चिल्लाए, राहुल गांधी देखो इतना बढ़िया पढ़ के आए हैं, लंदन अमेरिका और कहां कहां से, अखिलेश जी पढ़कर आए हैं, बाहर से पढ़कर आए हैं, चिराग पासवान पढ़कर आए हैं, सब पढ़कर आए हैं, लेकिन उस मेडिटेटिव आदमी के आगे फेल है. वो चाहे अच्छा करे या बुरा करे, बट उस मेडिटेटिव आदमी के आगे फेल है. वो बंदा स्कूल गया नहीं गया, दैट इज नॉट माई पॉइंट. पर दुनिया के किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में इतनी औकात नहीं है कि कबीर जैसा टैलेंट पैदा कर दे. वो मेडिटेशन की देन है. दैट इज व्हाई आई ऑलवेज से टू यू, रिपीटेडली से टू यू, आई जॉइन हैंड टू यू कि योगा और मेडिटेशन शुरू करो, घबराओ मत, डरो मत, ये सब होने दो, कोई बात नहीं. वो सेव्ड चीजें हैं, वो तुमने कभी ना कभी सेव कर रखी हैं, समाज ने तुम्हें सिखाया है. हमारे देश के लड़के देखो पढ़े हुए हैं,
रुद्रेश्वर सिंह बघेल, डरने की कोई बात नहीं, देयर इज नथिंग टू फियर, कोई जरूरत नहीं, या तो भोगो या तो जागो, बुद्ध को फॉलो करो, मैं तो कहूंगा जागो। अब जब पता ही चल गया तो जागो, एनी डाउट? स्टार्टिंग में 10 मिनट करो, पर 1 महीने बाद 1 घंटे पे आओ। नहीं नहीं, बात औकात की नहीं है, विवेकानंद के पास औकात थी यार, बाबा रामदेव के पास औकात है, ऐसी मत कहो, अपने आप को कभी डिमोरलाइज मत किया करो, ये बात नहीं, औकात नहीं है। अब मैं दूसरे का ठेका काहे ले रहा हूं सौरभ, लड़कियों करने दो, मेरे साथ तो थी दिल्ली यूनिवर्सिटी में, मैं तो सुनता ही नहीं कि भागो यहां से हटो, मैं तो हमेशा कहता हूं मुझे काम के लोग पसंद है, मैं अच्छे बुरे की मतलब ही नहीं। किसी लड़की ने अगर मुझसे यूनिवर्सिटी में कह दिया आई डोंट टॉक टू गर्ल्स, भागो यहां से, निकलो यहां से, हटो हटो यहां से, मुझे सिगरेट पीने वाले लड़के अच्छे नहीं लगते, भाग जाओ भाग जाओ, डंडा उठा के 50 डंडा मार देंगे तुम्हारे, तुमसे पैसा मांग के पीते भाई। मेरी शादी हुई, मैंने अपनी वाइफ से कह दिया कि कुछ चीजों के लिए मना मत करना, दुबई क्यों जाते ये मत पूछना, और दारू क्यों पीते ये मत पूछना, ये सब चीजें मत पूछना, उसी दिन बवाल हो जाएगा। वो बेचारी नहीं पूछती, 2-3 लोग हैं जो दुनिया मुझे ढोते हैं, एक मेरे पिताजी हैं, एक मेरी वाइफ है, एक मेरे दोस्त हैं, ढोते हैं बेचारे, क्या करें, टर्म एंड कंडीशन मत लगाओ, लिव योर लाइफ, डोंट डिस्टर्ब एनीवन। तुम्हारे सिगरेट पीने से किसी को दुख नहीं होना चाहिए, किसी के मुंह में जा रहा वो नहीं होना चाहिए, कोई पैसिव स्मोकिंग कर रहा वो नहीं होना चाहिए, किसी के सामने पी रहा हूं मना कर रहा कि भाई साहब मुझे नुकसान कर रही, आप वहां मत पीजिए। सिगरेट पीने वालों को तो मैं बहुत सपोर्ट करता हूं, खूब पियो, ये सब बड़े डेयरनेस टाइप वाले लड़के हैं, सिगरेट की पैकेट पे लिखा है सिगरेट पीने से कैंसर होता, ये जो है उसको पता कर रहे हैं कि होता है कि नहीं होता, ये सब बेचारे मतलब इनको तो सम्मान किया जाना चाहिए जो सिगरेट पीते हैं, तुम यार उनको बुरा बोलते हो, वो बेचारे पी के तुम्हें बताएंगे कि सर अरे हम कभी ना सुधरेंगे, सरफराज कैसी बातें कर रहे हो, हम वो सुधर जाएं, अरे सूरज पश्चिम से निकल सकता है, हम ना सुधर पाएंगे। तो सिगरेट पीने वालों को तो मैं बड़ी तारीफ करता हूं, मैं बड़ा महान क्रांतिकारी मानता हूं कि बेचारे प्रूफ कर रहे हैं कि देखो हम 10 साल से पी रहे हैं, नहीं हुआ है, अब 11वें साल में हो गया तो फिर बात ही अलग है। कुछ बड़े डेयरिंग है कि यार 50 से ज्यादा जीना नहीं चाहते हैं भैया, अच्छा तो ठीक है यार 50 पे ही मर जाना। तक्षशिला से भी पढ़े होंगे, कोई वैसी बात नहीं है। अरे यार रुद्रेश ऐसा ना कहो यार प्लीज, ये तुम्हारी ग्रेटनेस है, लेकिन हाँ ये है कि ठीक है, भगवान का बहुत आशीर्वाद है मेरे ऊपर और उसी को मैं आप लोगों के बीच में बांट रहा हूं, और मजा तब आएगा जब आप कांड करके दिखाएं कि अपने पिताजी के पास माताजी के पास ले जाएंगे, ये देखो सेकंड रैंक इन आईएएस, फोर्थ रैंक इन आईएएस, 10th rank in IAS, और फाड़ दें इसे कि नहीं करनी नौकरी, चुनाव लड़ना है, पैसा इकट्ठा करना है, तब तो मजा आए, तब उनको भी लगेगी यार घर में लड़के पैदा हुए हैं। नहीं तो मैं देखता हूं करोल बाग में सीपी में लड़के खड़े होते हैं, यहां तक बाल रखाए, लिपस्टिक लगाए, नेल पॉलिश लगा के खड़े, मैं उनको जाके देखता हूं, मैं सर पकड़ लेता हूं कि हे भगवान ई भी पैदा हुए होंगे तो सोहर गाया गया होगा इनके घर में कि यार हमारे घर में लड़का पैदा हुआ, बताओ है? तो मतलब और लड़कियां एकदम वही है ना दुर्गावती और लक्ष्मीबाई की, हाँ मतलब लगे समाज को कि नहीं यार लड़कियां हैं, जहां तुम खड़ी हो जाओ तो लोग सजदा करें आकर, लोग मनाएं कि भगवान बेटियां देना तो सानिका जैसी देना, राधिका चौधरी जैसी देना, गौरी मिश्रा जैसे देना, कोमल गुप्ता ऐसी लड़कियां देना भगवान, ऐसा कुछ करो यार, कांड करो कांड, और करो कि तुम आइडियल बन जाओ पूरी दुनिया में। हम तो जाते हैं कभी कभी सीपी, वो है ना
बिल्डिंग वो जो ए वाला ब्लॉक है वहां पे खड़े होते हैं वेंगर्स के पास, पूरी गैंग खड़ी होती है, लड़के लिपस्टिक विपस्टिक। मैं तो पहले डाउट में पड़ गया था, फिर तो मैं वहां उनको देख के मैं इतना हंसता हूँ बैठकर कि अरे भगवान किसी दिन गाड़ी में भर के और ले आके फार्म हाउस पे और इतना मारेंगे इनको सबको, कपड़ा उतार के बहुत मारेंगे, मतलब इतना मारेंगे ना कि खैर कोई बात नहीं। भगत सिंह देखो 24 साल में हैंग हो गया यार, क्या यूथ रही होगी, क्या गैंग रही होगी, क्या जेंट्री रही होगी वो। चलो सो जाओ, नहीं तो फिर अब रात हो गई है सब लोग, गुड नाइट। कल संडे है, कल कोई क्लास नहीं होगी, बुला लेंगे, तुम आओ पहले क्राइम ब्रांच दिल्ली में आओ, फिर बुलाते हैं तुम्हें सौरभ। ओके देन, गुड नाइट।